काका को काफ़ी दिन से खांसी जब आती थी, उसके साथ साथ खून बाहर आता था, जिसको हम लोग हीमोप्टाइसिस बोलते हैं। उसके लिए हमने स्पेशल टेक्निक यूज़ किया है, उसको हम लोग बोलते हैं ब्रोंकियल आर्टरी एम्बोलाइजेशन, जिसके अंदर हम लोग जो जहाँ से खून का बहाव बाहर होता है उस नस को अंदर के अंदर बंद करते हैं, ताकि उनका बहाव रुके। जो खांसी से खून आ रहा था वो बंद हो जाएगा। साथ ही वो जो खून आता है उससे जो हीमोग्लोबिन कम होता है, उससे वीकनेस होता है, वो भी काफ़ी हद तक कम हो जाएगा। सो आज हमने आपको दिखाया है ब्रोंकियल आर्टरी एम्बोलाइजेशन। जो भी पेशेंट को ट्यूबरक्लोसिस होता है, टीबी होता है, ऐसे पेशेंट को ऐसी तकलीफ बहुत ज़्यादा होती है कि उनकी छाती में कहीं तो भी कैविटेटरी लीजन होता है, जो कि कॉज ऑफ हीमोप्टाइसिस होता है।